ये फ्लश वाला है जैकवार का। ये पुश करने पे WC में पानी आया, ये भी जैकवार का ही WC है। न्यू फिटिंग अभी किया हुआ है। पानी बंद होने के बाद इसमें आवाज़ आ रहा है। पूरा पानी बंद होने दीजिए। ये जो आवाज़ आ रहा है, एक्चुअल में आवाज़ तो है एयर का, फिर भी आप बताइए क्या करना है इसके लिए। तो थोड़ा टाइम वो आता है, 4-5 बार आवाज़ आ ही रहा है। तो रात को